બીજો જનતા દળો કાર્યાલયરે આયોજિત એ પ્રેસ કોન્ફરન્સ કો મો સમસ્ત સાંવાદિક બંધુમાનંકુ સ્વાગત કરુચી સમસ્તંકુ નમસ્કાર આપણ માને જાણીચંતી જે ભારતીય જનતા પાર્ટી સંવિધાન રો દુહાઈ દેકરી સબુબળે સંવિધાન કો બહુત ઉપરે રખીચંતી બહુત સન્માન કરુચંતી બોલી એ કથા પ્રથમરુ કહી આસીચી કિંતુ ગત કિછી નિર્વાચન જદી આમે દેખીબા એઈ સંવિધાનકુ મોડી માડી સંવિધાનર બેક મોડી નિર્વાચન જીતિબા પાઈકી લગાતાર પ્રચેષ્ટા ભી કરીચી એબં સફળ મધ્ય હેછી જોઠી ગત 2019 નિર્વાચનરે બીજેપી ઓડિશારુ માત્ર 8ટી લોકસભા આસન જીતીથિલા 21રુ એઈ નિર્વાચનરે હઠાત 21રુ 20 જીતિબા સાધારણરે દેહ સૃષ્ટિ કલા સમસ્તે આશ્ચર્ય હેલે જે હઠાત કેમતી બીજુ જનતા દળ જે 12ટી આસન જીતીથિલા 2019રે શૂન હેઇજીબા નિશ્ચિત ભાવરે લોકંક મનરે બહુત સંદેહ સૃષ્ટિ કલા કિંતુ ગણતંત્રરે જનમતકુ સન્માન દબાર જો પરંપરા રહીચી સે પરંપરા અનુજાઈ આમે મધ્ય લોકંક મતકુ મુંડ પાતીકરી સ્વીકાર કલુ તાકુ સન્માન જળીલુ એબં વિરોધી દળર ભૂમિકારે રહીબા પાઈકી નિષ્પત્તિ નેલુ લોકંક કામ કરવા પાઈ નિષ્પત્તિ નેલુ કિંતુ એબે 2019રે ભી આસીથિલા સે કથા સરકાર દાબી દેલે સે સમયરે કિંતુ એબે જો રિપોર્ટ આસીચી બારંબાર ગોટે પરે ગોટે જો રિપોર્ટ આસુચી એડીઆર એસોસિએશન ફોર ડેમોક્રેટિક રિફોર્મ્સ આઉ વીએફડી વોટ ફોર ડેમોક્રેસી એ દુઇટી જાતીય સંસ્થાર જો રિપોર્ટ આસીચી સે રિપોર્ટરે સીધા સળક 5 કોટી ભોટર વ્યતિક્રમ દેખવા મળુચી જો દિન પોલિંગ હેલા ભોટ જો દિન પડિલા સે દિનર ટોટાલ ભોટ આઉ જો દિન ગણતિ હેલા કાઉન્ટિંગ દિનર ટોટાલ ભોટ એ દુઇટી ભીતરે પાખાપાખી 5 કોટી ભોટર જો વ્યવધાન આસીચી સે વ્યવધાન નિશ્ચિત ભાવરે સંદેહ કેવળ નુહ જીતીથિબા દળ ઉપરે કોભળ ભાવરે સમાને જીતીલે વિરાટ પ્રશ્નવાચી સૃષ્ટિ કરુચી એ રિપોર્ટરે આહુરી ભી અછી જે 541ટી આસન જોડા એથર નિર્વાચનકુ ગલે કારણ સુરત પાર્લામેન્ટરી કન્સ્ટિચ્યુએન્સી એટા કન્ટેસ્ટ હેલા નહીં નો કન્ટેસ્ટ હેલા તેણુ 541રુ 538ટી આસનરે કિછી ના કિછી ભોટર વ્યતિક્રમ દેખા દેઇછી મને આપણ ભાવંતુ 541 કન્સ્ટિચ્યુએન્સીરુ 538 કન્સ્ટિચ્યુએન્સીરે ભોટર વ્યતિક્રમ સ્પષ્ટ ભાવરે દેખા દેઇછી દ્વિતીય કથા જો ટોટલ પાર્લામેન્ટરી કન્સ્ટિચ્યુએન્સી અછી સેથરુ એ જો ભોટર વ્યવધાન એ જો 5 કોટી ભોટર વ્યવધાન એ સીધા સડક 79ટા કન્સ્ટિચ્યુએન્સીર ફળાફળકુ પ્રભાવિત કરીચી માને જદી એ વ્યતિક્રમ રહી નથાંતા એ વ્યવધાન જદી એ દુઇટી હિસાબ ભીતરે નથાંતા તાલે 79ટી પાર્લામેન્ટરી કન્સ્ટિચ્યુએન્સીર ફળાફળ અલગા પ્રકાર હેઇથાંતા એબં કેન્દ્રરે અલગા સરકાર હેઇથાંતા એબં ઓડિશાર મધ્ય 21રુ 18ટી પાર્લામેન્ટરી કન્સ્ટિચ્યુએન્સી સીધાસળખ યા દ્વારા પ્રભાવિત હોઉછી એભળી સાંઘાતિક રિપોર્ટ આસીચી જોટા સીધાસળખ દેશર ગણતંત્ર કેમિતિ ચાલીચી દેશર સાંવિધાનિક વિધિ વ્યવસ્થા કેમિતિ ચાલીચી તા ઉપરે પ્રશ્નવાચી સૃષ્ટિ કરીછી આમકુ એ નિર્વાચનરે કુહાગલા જે ઇવીએમ મેશિનકુ હેક કરી હબ નહીં જદી આપણ માને જાણંતી જે ઇવીએમ મેશિનકુ નેઇકરી 2019 પાખરુ સુપ્રીમ કોર્ટરે કેસ ચાલીચ
किंतु सुप्रीम कोर्ट ताऊपरे कौनसी ना कौनसी कारणरु तारा चूड़ांत निष्पत्ति हेई पारी नै तेणु ये जो केस 2019 पाखरु चली छि स्वाभाविक एथर मध्य ताऊपरे प्रश्न सृष्टि हब किंतु आमको सत्ताबलर बीजेपी सरकार केन्द्र रे एबे भी पूर्ण बीजेपी सरकार सत्ताबलर बीजेपी सरकार कहले ना ईवीएम हैक हेई पारिबो नाही ईवीएम केमिति हैक हेई पारिबो मु आपनकु कहबाकु चाहू प्रथमे ईवीएम को ये पूरा निर्वाचन को परिचालना करुचंती इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आमको बीजेपी सरकार कहले जे इलेक्शन कमिशन जने स्वतंत्र सांविधानिक अधिकारी सांविधानिक अनुष्ठान विधि व्यवस्था सेठी किछि हेरफेर हेई पारिबोनी सेठी किछि व्यतिक्रम हेई पारिबोनी मु आपनको मने पकेइ दिए जे निर्वाचन रो किछि दिन पूर्वरु मासे डेढ़ मास पूर्वरु आपन मन देखि देबे टी चेक कर देबे डेट्स मासे दि मास पूर्वरु हठात इलेक्शन कमिशन रो जो तीन जण मेंबर को सिलेक्ट करिवा पई कि जो तीन जणिया बॉडी जो थरे थांती प्रधानमंत्री एलओपी एवं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हठात चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को या भितरु बाहर कर दिया गला ए तीन जण को ए तीन जण कमिटी रु चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जणे मेंबर नुह बोली हठात डिक्लेयर करा गला ए कथा को नेकरी सुप्रीम कोर्ट पर्यंत मध्य जाई चंती किंतु से केस आज भी सब जुडिस अछि तणु चीफ जस्टिस को अनुपस्थिति रे केवल दुई जन मेंबर सिलेक्ट कले जो बाकी मेंबर मानंको मार्च 9 तारीख दिन ए तीन जन मेंबर भितरु जोटा इलेक्शन कमिशन रो तीन जन मेंबर भितरु जणे मेंबर अरुण गोयल हठात रिजाइन कले कौनसी कारण न दर्शाई से हठात रिजाइन कले एवं तांको स्थान रे जो खाली जगह रहिला से खाली जगह रे केवल दी जण मेंबर वाला टीम तांको सेठी आउ जण को रखिले एवं तार दुई दिन परे इलेक्शन डिक्लेयर हैला अर्थात इलेक्शन कमिशन रे जो तीन जण मेंबर रहिबा कथा केवल जणे चेयरमैन राजीव कुमार को छाड़ी देले आउ दुई जण मेंबर तांकर पूरा पूरी नुआ मेंबर थिले जे दुई तीन दिन भितरे इलेक्शन कमिशन जॉइन करथिले एवं इलेक्शन परिचालना विषय रे बहुत ता भितरे पसिबा पई ताका पाखरे समय भी नथिला एटा ला प्रथम कथा समस्त नोट करबेन द्वितीय कथा इलेक्शन परिचालना बेले ईवीएम मशीन को आमको कुहा गला ये डिजिटल मशीन ये ट्रांसपेरेंट ये खाता कलम जो बैलट पेपर ऊपर आमे दउथुलु वोट तो से प्रक्रिया टू ये आहुरी बहुत स्वच्छ प्रक्रिया एमती गोटे विश्वास समस्त मनरे दिया गला ईवीएम को हैक करी हब ना एभली कथा कुआ गला ईवीएम को हैक करी हब ना ये कथा आम भी स्वीकार करुच इलेक्शन कमिशन कहले ईवीएम को हैक करी हब ना इलेक्शन कमिशन ईवीएम तैयारी करी थी कि ईवीएम मशीन आसला कौटू ईवीएम मशीन को तैयारी करबा दीटा भारत सरकार कंपनी गोटे होची बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड गोटे होची ईसीआईएल इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड होची मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस रक्षा मंत्रालय गोटे पीएसयू जोटा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर रे आसुची द्वितीय कंपनी ECIL इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ये होची डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी रो गोटे पीएसयू जोटा पूरी भारत सरकार अंडर रे आसुची तो ईवीएम मशीन गोटे यूज एंड थ्रो मशीन नुए थरे यूज हला पूरी नेक्स्ट निर्वाचन रे सेटा आउ गोटे को बूथ को आउ गोटे को राज्य को जाउच प्रति थरो ईवीएम मशीन रिप्रोग्रामिंग होची जदि रिप्रोग्रामिंग होची ताले सेटा प्री प्रोग्रामिंग भी हेई पारिबो कोठी होची पुणी से कंपनी को जाउची आउ ए कंपनी माने भारत सरकार कर जोटा की बीजेपी शासित बीजेपी नेतृत्व रे जो भारत सरकार चली चलती से भारत सरकार कर त आमे सीधा सड़क कहूचु जे ये जो ईवीएम मशीन हैक प्रूफ बली आपण कहिले ये ईवीएम मशीन हैक प्रूफ नुहे याको
दुईटी भारत सरकार बीजेपी नेतृत्व में चली भारत सरकार कंपनी तैयारी करूँ रिप्रोग्रामिंग खराब हेले से पुणी से कंपनी को जाऊँगी पुणी से माने कौन करचंती ताको पुणी बाहर को अणा होबे जांके भी थरे भी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया पब्लिकली ईवीएम मशीन रो मूल रो शेष पर्यंत प्रक्रिया वोटिंग रो प्रक्रिया को लोकों का आगे स्पष्ट करी जदिओ जो संस्था मानक नाम आपण का आगे कहली एडीआर आउ वीएफडी एमाने बारंबार कहिचंती रैंडमाइजेशन रो प्रक्रिया कौन जो वोटर डिस्क्रिपेन्सी आसूची कहीं आसूची फॉर्म 17 सी रो हिसाब आमको दि वीवीपैट रो हिसाब आमको दि या एबे जांके भी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया देना एवं जेहेतु ईवीएम मशीन भारत सरकार मालिकाना रे रहुची एवं भारत सरकार विभिन्न कंपनी माने ताकु तयारी करचंती संदेह सृष्टि होबा स्वाभाविक जे यार प्रोग्रामिंग रे गड़बड़ कराई नहले ये 5 कोटी भोट एपट सपट हबार हिसाब आज जाके ना केंद्र सरकार दे पारुचंती ना इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया दे पारुचंती तेणु ये जो पूरा प्रक्रिया ये कथा को नेकरी संस्था माने विभिन्न कैंडिडेट माने विभिन्न राज्यर रीजनल पार्टी माने मध्य कहिचंती जे फॉर्म 17C जोटा सब बूथ रु वोटिंग दिन प्रिजाइडिंग ऑफिसर को दस्तखत रे बाहरी थाए ताको डिपॉजिट करो ताको भी एबे जंके इलेक्शन कमिशन डिपॉजिट करी पारु नहंती वीवीपैट संगे जतले रैंडम चेक करा होची वोटिंग मशीन रे जो संख्या वीवीपैट रो आसुची जो संख्या ता भितरे जो 10% चेक करिवा कथा ता भितरे तालमेल रहु नही तो ये सब कथा स्पष्ट करूची जे एथरक निर्वाचन रे अनियमितता हेची एवं अनियमितता भारतीय जनता पार्टी बीजेपी सपक्ष रे हेछि जेहेतु बीजेपी जो जो राज्य रे पछुआ थिला ओडिसा हो आंध्र हो तो सेही राज्य रु बेसी ए प्रभाव देखिबा को मिलिछि एवं ओडिसा रे 18 लोकसभा आसन इतरे प्रभावित हबा निश्चित भाव रे बहुत दुखदायक एवं जो राजनैतिक दल कहुछि निजको विश्वर सर्वबृहत राजनैतिक दल एवं सबोठो देशवासींकर पूरा हितरे काम करचंती देशवासी तांको बहुत भल पाउचंती 3 दिन थरो तांको निर्वाचित करी केंद्र रे सरकार करिया को पठेले तांको की अकाल पड़ला से दल को जे गणतंत्र रो बेको मोड़ी संविधान रो बेको मोड़ी एभली काम करबा को से माने पछगुंचा देले नाही ईसीआई रो सीधा सड़क जहां संविधान कहुची ईसीआई रो काम हला ईसीआई रो काम सीधा सड़क हला जे तांकर केवल एटा नैतिक दायित्व नुह एटा तांकर संवैधानिक दायित्व मध्य जे समाने इलेक्शन को ठीक बाबरे परिचालना करिवे संविधान रो आर्टिकल 324 और आर्टिकल 19(1) मध्य इलेक्शन कमिशन रो दायित्व को बहुत माने स्पष्ट भाबरे प्रांजोड़ भाबरे दर्शैचंती किंतु एटी जणा पडुची जे इलेक्शन कमिशन बीजेपी नेतृत्व रे चली थिबा भारत सरकार ये मिसिकरी गोटे मिलिकरी गोटे सांट गांठ चली एटा गणतंत्र पई गोटे कला दिवस कहिले अत्युक्ति हब नाई लोके भाबुचंती भोट दौचंती किंतु तांकर जोटा गणतांत्रिक अधिकार सेटा तांक हाथरु छड़े निया होची गोटे जगार मतदाता भोट दैचंती आउ जणे जितिकी आसुची याठु आउ गणतंत्र पई कि आउ याठु बड़ खतरा किछि नहि पारे याठु बड़ दुखदायक कथा किछि नहि पारे ए कथा को नेकी अनेक राजनैतिक दल अनेक संस्था सुप्रीम कोर्ट को जाइचंती सुप्रीम कोर्ट रे विभिन्न पर्याय रे सुनाणी चलीछि किंतु सुप्रीम कोर्ट रे मध्य सुनाणी स्लो चलीछि जोटा मु आपन कहतली 2019 रो केस मध्य एबे जंके स्पष्ट हेइ नै तेणु जनता जनार्दन साधारण मतदाता को आमर वार्ता जे निर्वाचन रे जो मानंकु आमे भाबुचे जे देशर हर्ताकर्ता दैव विधाता जो मानंकु आमे भाबुचे जे देशर संविधान को से माने अफोल्ड करिवे आईन रो सम्मान करिवे जो नेता मानंकु आमे बड़ नेता बोली भाबुचे भगवान बोली पूजा करूचे से माने साधारण मनुष्यठु भी हीन एवं गणतंत्र रो बेक मोड़ीबा पई से माने पछौ नाहंती बोली सीधा सड़क आम कही पारा।
देखो इलेक्शन कमिशन पाखरे बहुत संस्था मुझे कहली अनेक संस्था अनेक राजनैतिक दल रखी सारी आज भी गंडा गंडा केस बुलू केस बुलू इलेक्शन आम गलु कोर्ट को इलेक्शन कमिशन गले कोर्ट को कोर्ट 2019 पाखरु ए कोर्ट ए केस रो सुनाणी आगु को हेई पारु नाही मु आपन को एटी दीटा केस सीधा सळक साइट कली जोठी गोटे थ्री मेंबर कमिटी सिलेक्ट करिवो इलेक्शन कमिशन को केमिते तुम्हें रातारात ताकु टू मेंबर कमिटी कर देकरी सिलेक्ट कर दलो कोर्ट को गला बेळ को ऑलरेडी डिसीजन इज टेकन आज जेके भी से केस रो सुनाणी हेई पारि नाही तेणु देशर जो प्रक्रिया चली पूरा विषय को आप आगे रखिली लोके ही निष्पत्ति ने कौन चली शुणु एटा क्या कहवाई कि नुहे मुझे तथ्य प्रमाण देखी कहली मुझे देखली जे कोटी कोटी डिस्क्रिपेंसी रही सबुठी डिस्क्रिपेंसी रही आम कौटी कहूना आम सीधा सड़क कौचु जे 541 रु 79 पार्लियामेंट प्रभावित हेला भलिया ए व्यवधान देखा जाई ओडिशा रे 18 पार्लियामेंट्री सीट रो सीधा सड़क से गपला देखा देई भारतीय जनता पार्टी को पूरा 542 रु 542 जितिबार आवश्यकता नहीं शासन करने से माने जहाँ चाहूँ से माने सेटा कले सेटा भी करी पारिले नाही बहुत परिमाण रे कारण कोठी ना कोठी जनमत प्रिवेल कला किंतु जो प्रश्न गुड़ाक आज ईवीएम उपरे मु उठेची इलेक्शन कमिशन उपरे उठेची भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व रे चली थी भारत सरकार उठेची तार तदंत होबार आवश्यकता रही ए संस्था उपरे देशर साधारण जनता बहुत भरोसा अच्छी एमती न हो जे लोकंर भरोसा विष देकर शासन को आप आसबे कहे आज आमको लोक जीते लोक जीते आज तो मुझे ओडिशा ओडिशा बीजेपी रेता मान पचारतु से जीति कि किए जीते जदि से जीति था केन्द्र दाबी रखि था दाबी केन्द्र रखिपारे ना मुह पिटिलानी केन्द्र नेतृत्व आगे कौनपी केन्द्र नेतृत्व जाणी एम को केमी जीते केमी जीते एटा केंद्रीय बीजेपी नेता माने जानी चंती सेथि पई तांका कथा को सुनिले नाही।